नमस्कार देवी और सज्जनों मैं अमिताभ बच्चन आज हम आप मिलकर करेंगे प्रतीक बनेगा करोड़पति प्रतीक भाई आए हैं गुजरात के एक छोटे से गांव में सिलाई काम करते हैं बहुत गरीब आदमी है हमारे यहां आज करोड़पति बनने आए है उनका बहुत તમે મને બોલાયો અને કરોડપતિ બનવાનો અવસર આલ્યો આ તો હારું છે ભગવાનની દયા થઈ ગઈ તો મારો નંબર લાગી ગયો હવે હું હજી કરોડપતિ થઈ જઈશ અને સાચી ગાડી બજારમાં ફરી અત્યાર સુધી તો હું રોડ પછી હતો પણ આજ મારા કરોડપતિ બનવું જવું ભાઈ બેવું બેવું ખુશી प्रतीक भाई का बहुत बहुत स्वागत है हम आप और मिलकर खेलेंगे प्रतीक बनेगा करोड़पति बैठिए प्रतीक भाई प्रदीप भाई आपका यहाँ पर नंबर लगा है गुजरात से आप आए हैं, आपको कैसा महसूस होता है करोड़पति बन के जाएंगे तो क्या काम करेंगे आप लोगों की क्या मदद करेंगे अपने माँ बाप की क्या सेवा करेंगे आप अमिताभ भाई ते प्रश्नो मनो जोरदार पूछो हूँ हजी करोड़पति लोगों की खूब मदद करो ने मदद कर बाप ना जाए मेरी देस अच्छा तो हू लोगों की मदद जीवो પણ કરોડપતિ થયા પછી હું ચોક્કસ મદદ કરીશ હો અમિતાભ તમારી વાત મને સાચી લાગી એક લાખ રૂપિયાની વાત છે તમારી ના દોઢ લાખ રૂપિયાની વાત છે તમે તો ભૈલા હોય ને બધું કરોડપતિમાં માં કોમ્પ્યુટર રાખતા હતા આ તમે તો સુટ પહેરીને આવતા હતા આવી દાઢી રાખતા હતા ચશ્મા પહેર્યા હતા કે આ બધું શું થઈ રહ્યા છે આમ અચાનક ફેરફાર થઈ ગયો કોમ્પ્યુટર બોમ્પ્યુટર બધું થયું મારી જેમ તકલીફ આવી વેસી મારી શું બધું આ ભાઈ આપની વાત સહી છે हमने सब कंप्यूटर कंप्यूटर सब बेच डाला और पहले क्या सूट पहन देते दे। लेकिन आज हमारी जया जी ने कहा कि आज कुर्ता पजामा और ऊपर ये कोटी पहन लो आज हमने कोटी पहन के आए हैं प्रतीक बनेगा करोड़पति में आपने सही बोला है पहले हम शूट पहन देते दे। डाठी भी रखते थे वो भी कटवा ली चश्मे निकलवा दिए ऑपरेशन करवा दिया उसका और यहाँ सब कॉम्प्यूटर वम्प्यूटर कुछ नहीं है हम आपको प्रश्न करेंगे आपको जवाब देने होंगे और आपको दो लाइफ लाइन मिलेंगी ओके अरे अमिताभ भाई बात करो छो आ लाइन तो लगू ना मरा है, कोई आमर कहता नहीं लाइन अरे हमारी बाजू में तो लाइन ना मरा है नहीं, तो मरा नहीं था उम्र भाई आप गलत समझ रहे वो लाइन मारने की बात नहीं हो रही है लाइफ लाइन की बात हो रही है अगर आप किसी प्रश्न में अटवा जाए तो किसी ब्रेंड को फोन कर सकते हैं तो अपने दिमाग से सोच के आपको प्रश्न का जवाब देने का है और हर एक प्रश्न के आपको मिलेंगे बीस रूपये હવે અમિતાભ ભાઈ આ તમે લઈ મટ્યા છો કે એક પ્રશ્નના વીસ રૂપિયા અમલ છે બરોબર ને તો વીસ રૂપિયાના તો અમારા ગામમાં વસ્તી મસાલા થઈ જાય છે ભાઈ ના ચાલે વીસ રૂપિયા પ્રશ્નના હોય હજાર રૂપિયા તો હું ઉછી ના લઈને ભાડું ખર્ચી ના આવું છું મુંબઈ હવે વીસ રૂપિયા રૂપિયા કરતા કરતા હું કરોડપતિ કરોડ બની ગયા આવું ના ચાલે ડાયરેક્ટ કરોડપતિ બનાવી દો ને યાર अरे हमें पता है यार गुजरात में सब मसाला बहुत खाते बीस रुपए के तो आप मसाला खा जाते लेकिन आप क्या है कि पहले करोड़पति वाला के लिए हमको बीस रुपए से शुरुआत करनी पड़ती है बाद में आपको करोड़पति बनाएंगे बरबर है सही है ना मेरी बात ओके अरे यार बीस रुपए कमा के जाऊंगा ना भाई तो मेरी भाई मना घर मे गाड़ी में से तब नाम अमिताभ भाई लोचा यारोचा और कम से करोड़पति बनाओ करोड़पति अमिताभ भाई करोड़पति बनवा बोला सर अब भैया प्रश्न पूछो ना तो करोड़पति बनो तो मरवा हम लोग अर्धो कला प्रश्न पूछवा प्रतीक भाई प्रतीक भाई अभी मैं पूछता हूँ प्रश्न आपको पहले हम घर की बातें कर लेते बाद में मैं आपको प्रश्न करूंगा करोड़पति क्या आपको यहाँ से मैं अरबपति बना दूंगा टेंशन मत लीजिए गुजरात के गाँव से आए मुझे पता है आप सिलाई काम करते है उसमें तो कुछ लेने का नहीं है सिलाई काम में क्या लेने का है करोड़पति बन के यहाँ से आप जाएंगे मुंबई से पहला प्रश्न शुरू होता है अब आपको तो एक गलत प्रश्न गलत वो गलत बात बतानी होगी दुनिया में सबसे बड़ी जो गलत बात है ना वो आपको तो बतानी होगी आप बता पाएंगे तो बताइए गलत बात बताऊ ना गलत बात बता दो अभी हमारे okay. गांव में ऐसा हुआ यू जो कि चार हो लेडीज हो बैठी बैठी सोन दिन ही बैठी को आ ये गलत बात है सही जवाब है आपका प्रतीक भाई पांच और इकट्ठा बैठ के शांति से नहीं बैठ सकती कभी कुछ ना कुछ हंगामा बखारा तो करेगी करेगी सही जवाब है आपने जीत लिए है बीस रुपये